Good morning, dear students. My name is Sudhir Shukla. I used to teach a subject, electronics devices. Dear students, hope you are well now these days, because day by day the situation is becoming so critical. But still, we have to fight with this situation. That's why we are the best ones. So let's start for today's lecture. So dear students, previous videos में हमने semiconductor को पढ़ा and the terminologies related with the semiconductors. We have also discussed all those. Dear students, I hope जिस भी topics को मैंने discuss किया आपके साथ, you have no doubt regarding all those. चाहे वो mobility को लेके हुआ, चाहे वो career transport के लेके हुआ, चाहे वो classification हुआ semiconductors की, the properties of semiconductors हुई, तो उसमें भी अगर उन topics के regarding अगर आपको कोई doubt है, तो you can directly mail me or message me or call me any of the time, and I will try my best to sort out all those issues. So let's start for today's lecture, that is generation and recombination of charge carriers. Let me write first the topic name. Generation and recombination of charge carriers. Dear students, the topic which we have to cover today, that is generation and recombination of charge carriers. I hope हमने जो discussion किया in that, you come to know कि अगर हम charge carriers की बात करते हैं in our electronic device this subject, तो charge carriers के दोनों types हमारे दिमाग में आने चाहिए. First of all, किसको preference देना है ये हमारे mind में नहीं आना चाहिए. First of all, अगर चार्ज कैरियर्स की बात है तो हमारे दिमाग में दोनों टाइप के चार्ज कैरियर्स आने चाहिए, वेदर इट मे बी इलेक्ट्रॉन्स और वेदर इट मे बी होल्स. आफ्टर इट ऑल, जब हम इंडिविजुअली बात करते हैं चाहे इलेक्ट्रॉन्स की चाहे होल्स की, देन आफ्टर ये हमें देखना होगा कि डेट इलेक्ट्रॉन्स इफ वी आर कंसिडरिंग, तो डेट इलेक्ट्रॉन्स डेट टाइप ऑफ चार्ज कैरियर्स आर इन मेजोरिटी or in minority, and if we are considering the holes as a charge carrier, to wo holes whether they are in majority or they are in minority. And dear students, need not to be confused ki agar aapne n type semiconductor ko liya hai, n type extrinsic semiconductor liya hai, in that the majority charge carrier will always be electrons, and that is most preferable one. Hum electrons ko hi preference dete hain, aur jisme wo majority mein hote hain unhi devices ko bhi hum preference dete hain. The reasons are much more. Hum dheere dheere topics cover karenge aur reasons ko bhi discuss karte chalenge, lekin filhal ke liye is stage ke liye we have to know कि अगर electron और holes, क्योंकि दोनों हमारे लिए important है as a charge carrier, दोनों के लिए दोनों की importance है चाहे वो electrons हो या holes हो, but if we take in the terms of mobility, we all know the mobility of electrons is greater to that of
फोर्स, फोर्स के कंपेरेबली इलेक्ट्रॉन्स की मोबिलिटी हाई होती है। डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था कि इफ वी आर गोइंग टू डोप एनी सेमीकंडक्टर और वी आर जस्ट मेकिंग वेदर एन और पी टाइप, व्हाई वी डू द रीजन बिहाइंड इट आई हैव आल्सो टोल्ड यू। तो जो डोपिंग करते हैं डियर स्टूडेंट्स, वो डोपिंग बेसिकली हम तीन तरह से करते हैं। जनरली उनकी रेशियो भी डिफाइंड है। लेट मी राइट हियर, ओके लेट मी राइट हियर। डोपिंग की अगर हम बात करते हैं डियर स्टूडेंट्स, तो मैंने बताया उनको हम थ्री स्टेप्स में कंसिडर करते हैं। एक लाइटली डोप्ड, लाइटली डोप्ड। सेकेंड मॉडरेटली डोप्ड। एंड थर्ड हाईली डोप्ड। द रेशियो फॉर दिस becomes, if it is lightly doped, 1:10^11. For moderately, it is 1:10^6 to 1:10^8. And for highly doped, it is 1:10^3. Dear students, क्योंकि चार्ज कैरियर्स की बात है, तो बिफोर कमिंग ऑन द टॉपिक जनरेशन एंड रिकॉम्बिनेशन वी हैव टू नो ऑल दोज थिंग्स। लाइटली डोप का केस है, डेट मीन्स 1:10^11। मॉडरेटली का केस है, डेट इज 1:10^6 टू 1:10^8। और डियर स्टूडेंट्स, अगर हाईली डोप का केस है, डेट मीन्स 1:10^3। डियर स्टूडेंट्स, जो 1:10^11 है, डेट मीन्स कि 10^11 जो ये रेशियो है, वेदर इट इज 10^11, 10^6 टू 8, 10^3, डेट मीन्स बेसिकली कि दिस इज प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर। दीज आर नॉट डोपेंट्स, दीज आर प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर्स। वेदर इट मे बी इलेक्ट्रॉन, वेदर इट मे बी सिलिकन, वेदर इट मे बी जर्मीनियम और एनी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर। और जो यहां वन है, दैट इज बेसिकली द डोपेंट्स, वेदर इट इज ट्राइवेलेंट और वेदर इट मे बी पेंटावेलेंट। कुछ भी हो सकता है, ट्राइवेलेंट भी हो सकता है या पेंटावेलेंट भी हो सकता है। जरूरी मतलब अगर हमने सेमीकंडक्टर का क्रिस्टल बनाया और इसको मैं डिफाइन करूं कि दिस इज अ एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मटेरियल एंड इट इज द डोपिंग टाइप इज lightly doped, that means कि इस क्रिस्टल में 10^11 सिलिकन के एटम्स हैं और एक आइदर ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी है और पी वेलेंट इंप्योरिटी है। क्योंकि मैंने ये क्रिस्टल बताया, I haven't told you कि दिस इज एन टाइप क्रिस्टल और पी टाइप क्रिस्टल। मैंने एक सेमीकंडक्टर का क्रिस्टल लिया, एक्सट्रिंसिक टाइप का क्रिस्टल। तो ये जो एक इंप्योरिटी है, दैट मे बी ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट, दैट डिपेंड्स कि किस टाइप का क्रिस्टल हम बनाने जा रहे हैं। एंड वी ऑल नो कि अगर एन टाइप का अगर मुझे बनाना है तो हमें पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज को डोप्ड करना होगा, और अगर ट्राइवेलेंट अगर हमने पी टाइप का बनाना है तो फॉर दैट हमें ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज की जरूरत पड़ेगी। तो ये वन आप समझ गए, दीज आर द टाइप्स ऑफ डोपिंग, डोपिंग के ये टाइप्स। और जनरली डियर स्टूडेंट्स, हम जो एन और पी टाइप की बात करते हैं तो नोमेनक्लेचर हम जनरली यूज करते हैं फॉर दिस P-N-. एंड डियर फ्रेंड्स, अगर मॉडरेटली डोप की हम बात करते हैं तो जनरली वी राइट पी और एन, एंड फॉर हाईली डोप के केस में वी राइट P+N+. तो अगर कहीं सिंबल आप P- या N- आप देखते हो, that means minus denotes lightly doped,
और पी और एन है, अगर मैंने कहीं पी टाइप या एन टाइप के कॉम्बिनेशन से जो भी चीजें मैं कंसिडर कर रहा हूं, अगर वो पी और एन ले रहा हूं, दैट मीन्स की मॉडरेटली टाइप की डोपिंग की हम बात कर रहे हैं। इफ पी प्लस और एन प्लस का ही सिंबल आप देखते हो, दैट मीन्स डियर स्टूडेंट्स दैट इज हाईली डोप्ड। यहां पे 10^3 एटम्स प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर के हैं और ये 1 इंप्योरिटीज की है। हर 1000 एटम पे एक इंप्योरिटी डोपेंट्स के तौर पे हम यूज कर रहे हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज अबाउट द डोपिंग। सो लेट मी स्टार्ट विद द टॉपिक जनरेशन एंड रिकॉम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स। वी ऑल नो एट दिस स्टेज कि चार्ज कैरियर्स की हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस है। वी कैन से, मैंने आपको बताया था एट द स्टार्टिंग फेज कि इफ वी आर यूजिंग दिस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस विद द हेल्प ऑफ दिस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस वी कैन कंट्रोल द नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स। वी कैन सिंपली कंट्रोल, लेट मी रिमूव दिस what I have written here. First of all, after it all, we will start the discussion. I hope what I have written here you have all noted down. So as I have told you that ki charge carriers hamare liye kitni importance rakhte hain, and let me write one of the formula, I is equals to N E A V D. Dear students, this is the formula by which we can relate the number of charge carriers with that of current. Simply we can write, and we all know J is equals to I by A. So if I put A here, I by A is equals to N E A B D. So I by A here becomes J is equals to N E A B D, and simply we know that J is equals to sigma E is equals to N E A B D. Means अगर आप रिलेशनशिप देखिए सिग्मा और एन का, व्हाट इज सिग्मा, बेसिकली कंडक्टिविटी, एंड आप रिलेशनशिप देखिए आई और एन का, सिंपली जो रिलेशनशिप है, मतलब चाहे वो बात हम करें एन की नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स की या कंडक्टिविटी की, बोथ ऑफ द पैरामीटर्स आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कंसंट्रेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स, एंड दैट चार्ज कैरियर्स इज इलेक्ट्रॉन्स। दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सो डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं एन के कंसंट्रेशन को इंक्रीज करता हूं, इन टर्न व्हाट वी हैव कि कंडक्टिविटी भी इंक्रीज करेगी, और वी कैन से करंट भी इंक्रीज करेगी। मींस इफ वी आर एबल टू वेरी द नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स, आइदर वी आर इंक्रीजिंग or decreasing, that means we are going to increase or decrease the conductivity, we are going to increase or decrease the value of current, means we can create a variation in the flow of current, and that is the beauty of this electronic device subject or electronic devices. Means maine aapko bataya tha ki electronic devices agar hum use karte hain, that means कि हम कहीं ना कहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं किसको, चार्ज कैरियर्स को, क्योंकि इस रिलेशनशिप से हमें पता लग रहा है कि अगर मैं कहता हूं कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज करके हम कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर पाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज करके हम फ्लो ऑफ करंट को कंट्रोल कर पाते हैं, दैट मीन्स यहां रिलेशनशिप मैंने मेंशन कर रखा है। तो चार्ज कैरियर्स की इंपॉर्टेंस हमें पता लग गई कि अगर आप करंट की बात करो या कंडक्टिविटी की बात करो डियर स्टूडेंट्स, तो चार्ज कैरियर्स ही हैं जिनकी वजह से इन पैरामीटर्स की एग्जिस्टेंस, और वो चार्ज कैरियर्स अगर इलेक्ट्रॉन्स हम लेते हैं तो उनकी मूवमेंट बहुत मस्ट है।
नो डाउट इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड भी हो सकते हैं और फ्री भी हो सकते हैं। दोनों केसेस में इलेक्ट्रॉन्स की एग्जिस्टेंस है, वेदर दे आर डूइंग द वर्क ऑफ वैलेंसी मेकिंग जस्ट क्रिस्टल स्टेबल और जस्ट मूविंग इन द स्पेस इन अ फ्रीली मैनर। लेकिन हमारे कंडक्टिविटी के लिए, करंट के लिए, द इलेक्ट्रॉन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट विच इज फ्री, जो कि फ्री है। तो डियर स्टूडेंट्स, वो इलेक्ट्रॉन फ्री है, दैट मीन्स नो डाउट कि उसकी एनर्जी इज क्वाइट हाई, उसकी एनर्जी हाई है, तभी वो फ्री है। पहले वो बॉन्डेड स्टेट में था, बॉन्डेड था, वो कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा था, और जब वो फ्री होता है, दैट मीन्स एग्जिस्टेंस दोनों केस में है, जब वो बॉन्ड बना रहा था तब और जब वो था फ्री तब। लेकिन हम टर्म जनरेशन कहते हैं तब जबकि इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड से फ्री होता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी राइट द सब टॉपिक फॉर जनरेशन एंड रिकॉम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स, दैट इज एक्सेस कैरियर। एक्सेस कैरियर, दिस इज द सब टॉपिक इन जनरेशन एंड रिकॉम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर। सो दो जो ये एक्सेस कैरियर टर्मिनोलॉजी है, दिस इज यूज्ड फॉर बोथ इलेक्ट्रॉन्स एज वेल एज होल्स। जो एक्सेस चार्ज कैरियर्स की हम बात कर रहे हैं, ये जो टर्मिनोलॉजी मैं यूज कर रहा हूं, आई कैन यूज दिस फॉर बोथ ऑफ द टाइप ऑफ चार्ज कैरियर्स, वेदर इट मे बी इलेक्ट्रॉन्स और वेदर इट मे बी होल्स। दो टाइप के चार्ज कैरियर्स के लिए मैं यूज कर सकता। जो ये एक्सेस चार्ज कैरियर्स की बात मैंने क्यों कर रहा हूं, मैं इस टॉपिक के तहत, क्योंकि मैंने आपको बताया आई इक्वल्स टू एन या सिग्मा इक्वल्स टू एन के जो रिलेशनशिप है, हमारा प्रयास हरदम रहेगा कि हम उस एन की कंसंट्रेशन को, उस एन की अमाउंट को ज्यादा से ज्यादा रखें, और वही एन ज्यादा से ज्यादा इज नथिंग बट द एक्सेस कैरियर्स। वही एन जो होता है, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स की जो हम बात करते हैं, नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स की बात करते हैं, कंसंट्रेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स की बात करते हैं, दैट शुड ऑलवेज बी ग्रेटर एंड ग्रेटर। और उसी के लिए हम यूज करते हैं टर्मिनोलॉजी एक्सेस कैरियर्स। सो वी कैन जनरेट एक्सेस कैरियर्स आइदर ऑफ द टेक्निक, कोई भी टेक्निक यूज करके। सो लेट मी राइट वन और टू स्टेटमेंट फॉर दिस एक्सेस चार्ज कैरियर्स। After it all, we will start the discussion. The excess carrier can be created by variety of process such as electron bombardment, optical excitation, or injection from a contact. So this is one of the point. Let me write the next point. The optical absorption means the absorption of electromagnetic radiation of a light by a semiconductor
मटेरियल। डियर स्टूडेंट्स, जो दोनों स्टेटमेंट मैंने लिखे हैं कि द एक्सेस कैरियर कैन बी क्रिएटेड बाय वैरायटी ऑफ प्रोसेसेस सच एज इलेक्ट्रॉन बम्बार्डमेंट, ऑप्टिकल एक्साइटेशन और इंजेक्शन फ्रॉम अ कॉन्टैक्ट, मैंने आपको बताया कि एक्सेस नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स ये हमारी आवश्यकता है फॉर दिस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। वी आर इन नीड ऑफ मोर नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स और द मोर नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स इज नथिंग बट द एक्सेस चार्ज कैरियर एंड दैट कैन बी क्रिएटेड बाई वेरियस ऑफ द प्रोसेस। Either we can create the excess number of charge carriers by electron bombardment or by optical excitation or by an injection from a contact. Either of the process we can use for generating the excess number of charge carriers. But dear students, for our syllabus point of view, we have to take this one, optical excitation. This technique we have to follow, we have to use. इन तीनों के comparably हमें optical excitation ही technique को use करना है. For our syllabus point of view, we have not to go beyond this. We have not to take in our consideration the electron bombardment technique. We have not to discuss the injection from a contact technique. We have to discuss or cover only optical excitation technique. And that's why in my second statement I have defined the optical absorption means the absorption of electromagnetic radiation of a light by a semiconductor material. Dear students, jo optical excitation technique hai, what we do in this basically ki hum light ko incident karate hain, light ko fall karate hain semiconductor material pe. And when we are going to incident the light on the semiconductor material, what happens? Basically, optical absorption exists. Optical absorption hota hai. Wo semiconductor material light ko absorb karta hai. Aur wahi maine yahan pe likha hai ki this optical absorption means the absorption of electromagnetic radiation of a light. Jo photons उस लाइट में आ रहे हैं उन्हीं को वो एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करके ही बाय सम ऑफ द प्रोसेस एक्सेस नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स जनरेट होते हैं। सो लेट अस डिस्कस दैट प्रोसेस कि किस प्रोसेस के तहत कैरियर्स का जनरेशन होता है और फिर कैरियर्स का रिकम्बिनेशन होता है। एज वी ऑल नो कि अगर हमने जन्म लिया है तो वी ऑल हैव टू डाई, वन डे वी हमें खत्म होना, हमारा अस्तित्व एक दिन खत्म होगा। तो चार्ज कैरियर्स अगर जनरेट हुए हैं तो उनको रिकम्बाइन भी होना है। जन्म लिया है अगर उन्होंने तो फिर एक दिन आएगा, एक समय आएगा, एक इंस्टेंट आएगा जब उनका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। एंड दैट व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस विथ अ प्रोसेस। एक प्रोसेस के तहत इसको जो जनरेशन है और रिकम्बिनेशन है वी विल डिस्कस। तो लेट मी रफ दिस स्टेटमेंट, आई होप यू हैव नोटेड डाउन व्हाट आई हैव रिटन हियर। इफ नॉट देन पॉज माय वीडियो, रेज्यूम माय वीडियो एंड नोट इट डाउन। सो लेट अस डिस्कस, मैंने चार्ज कैरियर्स की इंपॉर्टेंस आपको बताई और एक्सेस चार्ज कैरियर हमें क्यों चाहिए। सो मे डैट वी हैव अ गुड कंडक्टिविटी, ये भी रीजन आपको समझ लग गया। सो लेट डिस्कस ऑन द ऑप्टिकल एक्साइटेशन टेक्निक, ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन टेक्निक, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये अमंग दोस थ्री टेक्निक्स द मोस्ट प्रिफरेबल इज ऑप्टिकल एक्साइटेशन टेक्निक फॉर आवर सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू। तो लेट मी राइट ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन, ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन, सो लेट मी ड्रॉ अ डायग्राम रिलेटेड टू द ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन।
Let me draw a diagram first. After it all, we will discuss. This is what, dear students, this is a conduction band. This is what is valence band. Let me take charge carriers here. This is what, dear students, the box which I have drawn below, that is basically a valence band. And by somehow in few steps, I will denote this is A, step number A. Let me clarify once A, B, and C. This is B, this is C. Let me check once. Yes. Let me write here also A, B, C, and D. This is what basically this is conduction band, and let me write the level here. This is EC. The level here is EV. This is what EG, energy gap in between them. This is conduction band, this is valence band. And the technique basically is optical absorption. Optical absorption. Dear students, क्या होता है ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन में कि हम लाइट इंसिडेंट कराते हैं ऑन द सेमी कंडक्टर मटेरियल. मैं लाइट इंसिडेंट कराता हूं इस सेमी कंडक्टर मटेरियल पे, और ये सेमी कंडक्टर मटेरियल डियर स्टूडेंट्स एब्जॉर्ब करता है इस एच न्यू फोटोन को. ये जो क्रिस्टल है सेमी कंडक्टर का, दिस एब्जॉर्ब्स दिस एच न्यू फोटोन एनर्जी. ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन हम देख रहे हैं टॉपिक. तो जब इस सेमी कंडक्टर मटेरियल इसको एब्जॉर्ब करता है, व्हाट हैपेंस कि थर्मली एक्साइट होते हैं इसके चार्ज कैरियर्स, और थर्मली एक्साइटेशन से, ऑप्टिकल एक्साइटेशन से, क्योंकि यहां पे जो सोर्स है दैट इज लाइट, वो सोर्स हमारे लिए क्या है, दिस इज लाइट. लाइट हमारे लिए सोर्स है, और इसके एब्जॉर्प्शन से जो कोवेलेंट बॉन्ड बना के इलेक्ट्रॉन्स की एग्जिस्टेंस वैलेंस बैंड में होती है, दैट कोवेलेंट बॉन्ड बेसिकली ब्रेक्स, और चार्ज कैरियर्स के तौर पे इलेक्ट्रॉन्स फ्री होते हैं. उनकी एनर्जी हाई होती है, और हाई होते ही वो ग्राउंड स्टेट से जंप करते हैं डियर स्टूडेंट्स एक्साइटेड स्टेट में. जब वो एक्साइटेड स्टेट में जंप करते हैं, इन दैट केस द एनर्जी विच वॉज इनिशियली, वो उस एनर्जी से कहीं ज्यादा एनर्जी इनके पास हो जाती है. कैसे हुई वो एनर्जी,
क्योंकि उन्होंने एच न्यू फोटोन एनर्जी को एब्जॉर्ब किया। वो इस पोजीशन पे पहुंचता है, बी पोजीशन पे पहुंचता है, और इस स्टेज में हम कहते हैं बेसिकली इलेक्ट्रॉन और होल्स पेयर का जनरेशन हुआ। जो ये टर्मिनोलॉजी है जनरेशन, वो यहां पे होती है ए से बी के स्टेज में। कैरियर्स जनरेट हुए, कैरियर वॉज नो डाउट प्रेजेंट अर्लियर, पहले से ही कैरियर यहां पर प्रेजेंट थे, लेकिन हमें जिस कैरियर्स की आवश्यकता है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंस रखेंगे, डेट इज ये कैरियर, ये इलेक्ट्रॉन जो कि फ्रीली अवेलेबल, दिस इज फ्री इलेक्ट्रॉन एंड दिस फ्री इलेक्ट्रॉन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंडक्शन फ्लो ऑफ करंट। दैट्स वाई दिस इलेक्ट्रॉन इज हैविंग एग्जिस्टेंस इन कंडक्शन बैंड में उसकी एग्जिस्टेंस होगी। इलेक्ट्रॉन्स ये वैलेंस बैंड में पहले था, लेकिन तब हमारे लिए उसकी इंपॉर्टेंस नहीं थी, बट व्हेन वी बाय सम टेक्निक वी हैव एक्साइटेड डिस्चार्ज कैरियर दिस इलेक्ट्रॉन सो मे दैट इट जंप्स इनटू दिस बैंड कंडक्शन बैंड में, अब ये हमारे लिए कंडक्टिविटी का रोल प्ले करेंगे। फिर क्या होता है कि जनरली जब इलेक्ट्रॉन की पोजिशनिंग इस बी पोजिशन पे होता है तो इलेक्ट्रॉन्स जनरली मूव करते हैं, वो फ्रीली अवेलेबल होते हैं, वो मूव करते हैं। तो ड्यू टू द स्कैटरिंग की वजह से इसमें, और भी मैंने एक इलेक्ट्रॉन का एग्जांपल लिया है, ऐसे कई सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वो आपस में टकराते हैं, और ड्यू टू द स्कैटरिंग उनके कोलिजन की वजह से दे स्टार्ट टू लूज देयर एनर्जी, वो एनर्जी अपनी लूज करते हैं, और बाई सम हाउ दे रीच टू द पॉइंट सी, क्योंकि ये एनर्जी लेवल दैट इज हाई कंपेरेबली टू दिस सी। बी पोजीशन पे जो एनर्जी है इलेक्ट्रॉन्स की वो ज्यादा है सी पोजीशन के कंपेरेबली। एंड व्हाट हैपेंस डियर कि जब वो कोलिजन की वजह से सी पॉइंट पहुंचता है, आफ्टर इट ऑल दे लूज देयर एनर्जी, वो एनर्जी अपनी लूज करते हैं, दे लूज देयर एनर्जी एच न्यू के फॉर्म में, वो एनर्जी रिलीज करते हैं, एंड फिर से आके वो इस वैलेंस बैंड में जो होल्स अवेलेबल होते हैं उनके साथ वो रिकम्बाइन हो जाते हैं, एंड दैट प्रोसेस इज बेसिकली रिकम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स। और इस दौरान जब वो एनर्जी रिलीज करते हैं, वो एनर्जी आइदर इज इन द फॉर्म ऑफ हीट और लाइट, जो कि हमने अपने टॉपिक्स में कवर किया था डायरेक्ट बैंड गैप और इनडायरेक्ट बैंड गैप में, कि जो एनर्जी रिलीज होती है ड्यूरिंग द रिकम्बिनेशन दैट इज आइदर इन द फॉर्म ऑफ हीट और लाइट। जो एच न्यू यहां फोटोन की एनर्जी रिलीज करेगा इलेक्ट्रॉन, वो हीट के फॉर्म में होगी या लाइट के, वो मटेरियल्स पे डिपेंड करता है। मटेरियल जर्मेनियम या सिलिकॉन का है तो हीट के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होगी, अगर वो गैलियम आर्सेनाइड का केस है तो लाइट के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होगी। तो लेट मी डाउन द स्टेप्स रिगार्डिंग दिस ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन। स्टेप ए बी, व्हाट हैपन बेसिकली इज अ ट्रांजिशन ए। दिस स्टेप सोज द क्रिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होल पेयर। स्टेप बी सी, दिस स्टेप शोज द एनर्जी लूज टू लैटिस ड्यू टू स्कैटरिंग। स्टेप सी डी, दिस स्टेप शोज द रिकम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर। डियर स्टूडेंट्स,
आई हैव मेंशन्ड दिस प्रोसेस विथ अ डिफरेंट स्टेप्स, और ए बी स्टेप को मैंने यहां पे लिखा विच इज कॉल्ड अ ट्रांजिशन स्टेप, ए जो मैंने मार्क किया है। इस स्टेप में इलेक्ट्रॉन और होल्स का जनरेशन होता है, क्रिएशन होता है। जिस हम एक्सिस चार्ज कैरियर्स की बात करते हैं, क्रिएशन ऑफ चार्ज कैरियर्स होता है, क्रिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होल्स पेयर, होल यहां और इलेक्ट्रॉन यहां, तो इलेक्ट्रॉन होल्स पेयर का क्रिएशन होता है। इन द सेकेंड स्टेप, स्टेप बी सी, बी एंड सी, व्हाट हैपेंस, दिस स्टेप शोज द एनर्जी लॉस टू लेट इट्स ड्यू टू स्कैटरिंग। आप एनर्जी लेवल्स के बिहाव पे ये जज कर सकते हैं इजिली कि इलेक्ट्रॉन जब यहां पे है तो इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी है डेट इज क्वाइट हाई, और जब सी पे आता है वो तो उसकी एनर्जी डिग्रेड होती है। डियर स्टूडेंट्स, ये जो एनर्जी लूज होती है ड्यू टू द स्कैटरिंग, ड्यू टू द कलेजन, ये भी डिवाइस में हम कहते हैं कि हीट के फॉर्म में ही होती है। एनर्जी लूज यहां पे भी होती है, एनर्जी लूज यहां पे भी होती है, बट दैट एनर्जी इज क्वाइट हाई कंपेरेबली टू दिस, बहुत लिटिल, बहुत ही लिटिल अमाउंट में एनर्जी यहां रिलीज करती है। बट वो जो एनर्जी रिलीज होती है, चाहे वो डायरेक्ट बैंड का केस हो या इनडायरेक्ट बैंड का केस हो, डियर स्टूडेंट्स, वो इस क्रिस्टल में, इस कंडक्शन बैंड में हीट के ही फॉर्म में होती है। बट व्हेन कंडक्शन बैंड से इलेक्ट्रॉन सी डी जो प्रोसेस है, इस स्टेप में जब कंडक्शन बैंड से इलेक्ट्रॉन वापस आकर रिकम्बाइंड होता है, दिस इज द प्रोसेस ऑफ रिकम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स, एंड दिस इज द प्रोसेस ऑफ जनरेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स। ये जनरेशन का प्रोसेस है, एंड दिस इज व्हाट अबाउट द रिकम्बिनेशन ऑफ चार्ज कैरियर्स। तो रिकम्बिनेशन के दौरान जो एनर्जी लूज होती है, डेट इज आइदर इन द फॉर्म ऑफ हीट और इन द फॉर्म ऑफ लाइट। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। सो दिस वॉज व्हाट अबाउट द ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन टेक्निक। मैंने आपको बताया अमंग दीज थ्री टेक्निक्स हमें ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन टेक्निक को ही प्रिफरेंस देना है, और किस प्रकार से हमने कैरियर्स का जनरेशन किया और किस प्रकार से हमने कैरियर्स का रिकम्बिनेशन किया। You have all gone through this. मैंने उसको, जो मैंने बताया उसको मैंने स्टेटमेंट के तौर पे बताया। And dear students, one thing you have to keep in your mind that we always focus on the generation of excess number of charge carriers. क्योंकि excess number of charge carriers are very important for us on the behalf of conductivity, on the behalf of flow of current. दोनों के लिए हमें एक्सेस नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स हमें चाहिए होगा, और फॉर दैट व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू ऑप्टिकली एक्साइट आवर क्रिस्टल। हमें अपने क्रिस्टल को ऑप्टिकली एक्साइट करना होगा कि हम ज्यादा से ज्यादा कोवेलेंट बॉन्ड्स को ब्रेक कर सके, क्योंकि जितने नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स ब्रेक होंगे उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्री होंगे, इलेक्ट्रॉन्स इस स्टेट में पहुंचेंगे, और फिर इलेक्ट्रॉन जब वापस रिकम्बाइंड होंगे, इफ वी आर यूजिंग द डायरेक्ट बैंड गैप सेमीकंडक्टर मटेरियल्स, तो हम लाइट के तौर पे उसका एप्लीकेशन ले पाएंगे। एंड इफ वी आर यूजिंग इनडायरेक्ट बैंड गैप सेमीकंडक्टर मटेरियल्स, तो हम हीट का एप्लीकेशन नहीं लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, जो हीट जनरेट होगा वी विल ट्राई टू शॉर्ट आउट या रिमूव करेंगे उस हीट प्रॉब्लम्स को। तो इन इसका हम डिफरेंट तरीके से एप्लीकेशंस ले सकते हैं। सो आई होप व्हाट इज बीइंग टॉट टू यू, यू कम टू अंडरस्टैंड, एंड इफ यू हैव एनी ऑफ द डाउट रिगार्डिंग द डायग्राम, द स्टेटमेंट, द टर्मिनोलॉजीज विच आई हैव यूज्ड ड्यूरिंग दिस डिस्कशन, यू कैन विदाउट एनी हेजिटेशन यू कैन आस्क डायरेक्टली टू मी। ओके डियर स्टूडेंट्स, सो दिस इज ऑल अबाउट फॉर टूडे। आई होप you have come to understand what is being taught to you by me, and I also hope that you will take care of yourself. Thank you, students. Thank you so much.